गाइस पहली बार निकला, हम लोग इतनी बार खाना लाए लेकिन क्या खेलने के, ये देखो पूछ जैसा दिया बिल्ली को खेलने के लिए, देखा इसके अंदर निकला। गाइस आप भी लिया करो खाना, लेकिन इतनी बार ना एक बार भी नहीं निकला। हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग एवरीबॉडी। दोस्तों कैसे हो सब लोग, क्या हो आप सब लोग ठीक होंगे। सो वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। दोस्तों आप सोचते हो कि आज मैं सब टोपी और जैकेट में क्यों, बिकॉज गाइस मैं अभी जस्ट मम्मी को छोड़ गया हूँ और अभी बज चुके 8। और आपको तो पता होगा मैं जल्दी काम पे जाता हूँ, बिकॉज 8 साढ़े 8 9 बजे तक चला ही जाता हूँ काम पे। और गाइस मेरा पानी गर्म हो रहा है यहाँ पर, बिकॉज अभी गर्म पानी से नहा कर जाता हूँ क्योंकि ठंडी ज़्यादा लगती है। तो भगवान की पूजा भी नहीं हुई है, फटाफट से नहा धोकर पूजा करके मिलता हूँ। सो फाइनली दोस्तों नहा धोकर हो चुका है। तो गाइस भगवान की पूजा भी हो चुकी है यहाँ पर एकदम अच्छे से। मानसी यहाँ पर नाश्ता बना रही है। सो गाइस मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ, मतलब मैं भी पहले ऐसी था, आलसी था, उठता नहीं था, 10 साढ़े 10 बजे उठ के काम पर जाता था। सो गाइस लेकिन मैंने भी आदत चेंज कर ली है, लेकिन चेंज ही नहीं, खुद ही से अपने आप से हो। एक दिन मम्मी को छोड़ के 8 बजे तो उठ गए, उस दिन नहा लिया, तो उस दिन से आदत से लग गई काम पर जाने की। और गाइस जल्दी काम पे जाता हूँ तो ज़्यादा काम होता है, वो मुझे खुद दिख रहा है। तो दिन भर में 1-2 ही रोल मारता था, अभी कम से कम 3-4 तो ऐसे मार ही लेता हूँ, मारते मारते हो ही जाता है रात तक। सो गाइस मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ कि भाई टाइम बहुत कम बचा है और हमें कुछ तो करना है, मतलब हमारी पब्लिक और हमें कुछ ना कुछ तो करना है। तो दोस्तों एक चीज़ बताना चाहूँगा, सब जल्दी उठो और जो भी अपना काम है करो। टाइम बहुत है लेकिन हम निकाल नहीं पा रहे उसमें से, बहुत है। जैसे मानसी 12-12 घंटा पहले सोती थी, लेकिन अभी टाइम बहुत है। अभी सुबह उठ के पूरा झाड़ू वाड़ू मार के एकदम सब कर लेती है, मैं भी पूजा कर लेता हूँ। सो गाइस अभी भी टाइम हो चुका है, सुबह 8:30 ही हो रहा है। सोचो आधे घंटे में पूरा का पूरा काम होगा। दिन बहुत बड़ा है दोस्तों, बहुत बड़ा। अगर आप सुबह 6:30 7 5 साढ़े 5 6 बजे उठते हो तो और भी बड़ा लगेगा आपको, इतना बड़ा दिन लगेगा। लेकिन गाइस हम उठते हैं 10 साढ़े 10 11 12 बजे, तो कैसे होगा। और आपको टाइम भी इतना मिलेगा ब्लॉग एडिट करने को, या आप जो भी कुछ ना कोई भी चीज़ करते रहोगे बहुत टाइम मिलेगा। दोस्तों मेरी एक बात मानो, आप भी उठना चालू कर दो सुबह से। मतलब बहुत जनता उठते होंगे, लेकिन मैं तो भी लेट उठा हूँ, मेरे से और जल्दी भी उठते होंगे। तो मैं वही आपको बताना चाह रहा था कि भाई उठो, जल्दी उठो, दिन बहुत बड़ा है और हमें और भी कुछ तो बहुत ज़्यादा करना है, बड़ी चीज़ करनी है। सो कर काम नहीं चलने वाला, सोते रह जाओगे। जब एक दिन बड़े हो जाओगे, 24 25 26 शादी करने का तुम्हारा टाइम आ जाएगा, तो ना शादी होगी, ना कुछ होगा, ना कुछ हो पाएगा। तो इस वजह से दोस्तों मैं आपको बोल रहा हूँ जल्दी उठो। शादी के चक्कर में तो ऐसे कुछ नहीं बता रहा हूँ, लेकिन एक चीज़ बता रहा हूँ मैं आपको, मतलब 24-25 तक तो हमें सक्सेस हो ही जाना है। कि गरीब, मतलब वो एक डायलॉग है ना कि गरीब पैदा हुआ लेकिन गरीब मरना नहीं है। सो गाइस वही बात है। तो आप भी उठो, मैं तो उठना चालू हो चुका हूँ और अभी थोड़ा और जल्दी उठने की कोशिश करूँगा, लेकिन बिकॉज मैं सोच रहा हूँ जिम लगाऊँ, क्योंकि टाइम तो बहुत ही बचा रहता है। मम्मी को छोड़ कर आता हूँ, टाइम पास करता हूँ, और कभी कभी मम्मी 6 बजे काम पे जाती है तो फिर 8-9 बजे तक सो जाता हूँ। बेलू चला यार, में भागने लगी, चला ही कर रही। सो गाइस मैं सोच रहा हूँ कि 6 बजे जिम लगाओ। कभी जिस दिन मम्मी 6 बजे जाएगी मम्मी को छोड़कर चला जाऊँगा, और जिस दिन मम्मी 8 बजे जाएगी तो जिम जाकर आके मम्मी को छोड़ के फिर आ जाऊँगा घर पे। सो दोस्तों अभी देखते हैं नाश्ते में क्या बना है, बिकॉज भूख तो बहुत जोर से लगी है। और बेला भी इतनी खेल रही है, कूद कूद कर गए। देखो यहाँ पे इसको भी देखो, चोर को। तो गाइस खाना तो बन रहा है। वो दादा का है। अच्छा दादा का है, क्योंकि दादा जा रहे हैं कहाँ तो। सो गाइस फटाफट से नाश्ता करते, देखते हैं खाने में क्या बने। सो गाइस नाश्ते में आ चुका है और नाश्ते में बना है मेथी की सब्जी, रोटी और चाय। क्योंकि गाइस मेथी की सब्जी खाना चाहिए, जिनके बाल झड़ रहे हैं उनके लिए तो और अच्छा है, मतलब बालों की ग्रोथ एकदम अच्छी होती है मेथी की वजह से, ऐसा मैंने सुना है, जो कि मम्मी बोलती है। तो सर टाइम भी हो चुका है, 7:45 9 बजने को 10 मिनट बाकी है। फटाफट से नाश्ता करके मिलता सीधा आपको काम पर। फाइनली दोस्तों काम पर आ चुका हूँ। कितनी मस्त धूप आ रही है देखो यहाँ पर। हाँ ये खिड़की से आ रही है, क्योंकि सब खिड़की खोल दिया बिकॉज अभी गर्मी चालू हो चुकी है और बहुत गर्मी लगती है अभी। भाई कोई नहीं आया काम पर, अशोक भाई, सागर भाई और अब मैं आया हूँ तीसरा, बाकी कोई नहीं, पूरा कारखाना खाली। 9 बज चुका है। तो दोस्तों इतना काम है, बाकी थोड़ा बहुत यहाँ पर बचा है, इतना सब खत्म करके फिर लगाएंगे दूसरा बार। दोस्तों फटाफट से काम करके मिलता फिर आपको घर पर। तो फाइनली दोस्तों काम खत्म करके घर पे आ चुका हूँ। मैंने कुरकुरे लाए, स्नैक्स लाइक, मतलब इसका नाम है मसाला चौथा ही, ऐसा उसका नाम है, देख लेना। तो गाइस क्यों लाया, बिकॉज आज मानसी को मैंने कॉल करके पहले ही पूछ लिया कि खाने में क्या बना है। तो मानसी बोली कि दाल भात और रोटी बनी है बस। सो भाजी तो नहीं, सो इस वजह से
कुछ भाजी की जगह पे कुरकुरे जैसा। गाइस काम करते करते देखो कितने कचड़ा बैठ गए सिर में। ये ऐसा दिखता नहीं है, बस पूरे अभी आपको दूर से नहीं दिखेगा, बस काम पे रहूंगा तो ज़्यादा दिखता है। झटक क्या है टी शर्ट से पहुँच कर, तो भी इतना है। दोस्तों अभी जस्ट घर पर आया, फटाफट से फ्रेश होता हूँ, इसके बाद मिलता हूँ आपको। सो फाइनली सब फ्रेश होकर हो चुका है और गाइस खाना भी आ चुका है। और आज खाने में बना दाल चावल रोटी और मस्त स्नैक्स लाइट जो कि मैंने लाया हुआ था। तो फटाफट से खाना खा लेता हूँ, उसके बाद मिलता हूँ आपको। सो फाइनली उसको काम खत्म करके घर पे आ चुका हूँ। और गाइस बिल्लियों का खाना खत्म हो गया था, सो इस वजह से लाया है। और गाइस हर बार आप देखते हो कि येलो कलर का खाना होता है, लेकिन ये बार थोड़ा दूसरा है। मैं आपको दिखाता हूँ। कितनी प्यारी बिल्ली दिख रही है, देखो आपको ही देख ली। सो गाइस ये किटन फ्लेवर है, लेकिन थोड़ा अडल्ट नहीं है, किटन का ही लाते हैं क्योंकि ये अडल्ट वाला खा नहीं पाते बिकॉज ये बड़े हो गए, लेकिन इनका पाचन तत्व बड़ा नहीं है। क्योंकि मैं पहले से बोलता था कि उन्हें अच्छा खाना दो थोड़ा ज़्यादा, मतलब ये बिल्लियों को थोड़ा नॉन वेज भी दिया जाता है। वो बोलते हैं डॉक्टर के दिया करो थोड़ा, उनका पाचन तत्व बढ़ेगा, लेकिन नहीं दिया सोई से इनका पाचन तत्व थोड़ा कमजोर, सीधा उल्टी चालू हो जाती है या तो लूज मोशन। सो गाइस भगवान की पूजा भी हो चुकी है, दर्शन ले लो। और गाइस अभी जस्ट घर पे आया, फटाफट से फ्रेश हो लेता हूँ, उसके बाद मिलता हूँ आपको। सो फाइनली सब फ्रेश होकर हो चुका है। और गाइस चेहरा देखो कितना ग्लो होने लगा है, बिकॉज अभी मैंने बाल छोटा किया है ना, और गाइस बाल की वजह से एकदम गर्मी था, गंदगी सब, और वो सब चेहरे पे आ रहा था। सो गाइस मानसी बुला रही, देखते क्या हो गया। शीशा क्या हो गया। सो गाइस ये देखो क्या हो गया, ठीक है। गाइस पहली बार निकला, हम लोग इतनी बार खाना लाए, लेकिन क्या खेलने के, ये देखो पूछ जैसा दिया बिल्ली को खेलने के लिए, दिखा इसके अंदर निकला। गाइस आप भी लिया करो खाना, लेकिन इतनी बार ना एक बार भी नहीं निकला। सो गाइस वही सोच रहे कि निकलता नहीं, निकला कैसे, तू तो नहीं डाली अंदर। निकला है इसमें से वो। पागल पागल बना नहीं निकला है, घर में कहाँ खिलाऊंगी मैं। सो गाइस बिल्ली को खेलने के लिए लिखता है, देखते हैं मम्मी का रिएक्शन क्या होगा। पहली बार निकला होगा इस पैकेट, देखते पहले खेलते क्या बोले। ले मम्मी आई है, इन लोग तो खेलने के मूड में सबके सब। सो गाइस देखते मम्मी आ रही लगता है, कौन है पता। तो गाइस अभी तो देखा मैंने लकी आया हुआ था, बिकॉज मम्मी का डब्बा लेके गया है, क्योंकि मम्मी को लेने मौसी जाएगी और मम्मी सीधा मौसी के आ गई, क्योंकि मम्मी और मौसी बहुत मतलब जूने एकदम बचपन के दोस्त थे। सो गया डब्बा लेके लकी, और देखते हैं मानसी का खाना आ रहा है, आज खाने में क्या बना है। तो दोस्तों आपने तो देखा ही होगा कि आज क्या निकला, मतलब ऐसे निकलता नहीं कभी, लेकिन नसीब बोलते हैं। तो दोस्तों क्या हुआ, अच्छा ही बिल्लियों को खेलने के लिए, उसमें लकड़ी बांधो खराटी और ऊपर से खेलाऊंगा, इतना खेलते हैं, मैं आपको दिखाऊंगा, रुकना। दोस्तों देखते खाने में क्या बना, फटाफट से खाना आके मिलता आपको। सो फाइनली दोस्तों खाना आके हो चुका है। और गाइस बहुत मज़ा आया, इतना पेट भर गया खाना खाकर, आज एकदम मन भर कर खाना खाया हूँ, बिकॉज पनीर की भुर्जी तो एकदम टेस्टी थी। और गाइस इन लोगों को खेला था उनको, आप देखना कैसे खेलेंगे, बैक कैमरे से दिखाता हूँ आपको, 2 मिनट रुकना। पकड़ ये देखो, ये अभी ब्राउनी में आएगा। लो चालू गए कूदना। हाँ छोड़ दे, बेलू को भी खेलने दे। बेलू पकड़ क्या हो गया, पकड़। अरे क्यूटी वेरी क्यूटी मेरी बेलू। सो गाइस इन लोग ने भी खाना खा ही लिया है, अगर इनको खिलाऊंगा तो ये ऐसे खेलते कि इन लोग रात भर नहीं थकेंगे, और ना मुझे सोने देंगे ना खुद सोएंगे। और हमने तो देखा ही होगा, नहीं देखा होगा तो नीचे जाके देख लेना 10-15 वीडियो नीचे, कि बेलू कैसे सोती है, परेशानी करती रहती रात भर। ये देखो मतलब आके चिटकेगी, बोली कि मेरे को भी सुना, साइड में मेरे को भी सुना, झाड़ू। तो ये दोनों भी बहुत ज़्यादा ही खेल रहे हैं। अभी ने थोड़ा देर खेलाऊंगा, अगर ब्लॉग में दिखाऊंगा तो बहुत देर का ब्लॉग बन जाएगा, कम से कम 10 मिनट तो खेलने में लग जाएगा। दोस्तों टाइम भी हो चुका है, अभी तो 11:30 हो रहा है, ज़्यादा नहीं हो रहा है, और मम्मी भी मौसी के यहाँ गई है, तब तक मम्मी आ जाएगी। दोस्तों इसी तरह से ब्लॉग यहाँ पे करता हूँ, मिलने को नेक्स्ट ब्लॉग में। अगर ब्लॉग पसंद आएगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना भूलो मत। तब तक के लिए बाय बाय।